तो आज मैं आ जाता हूँ अपने दोस्त के यहाँ कबूतर देखने के लिए, और अगर मुझे कोई कबूतर पसंद आते हैं तो मैं उसमें से खरीद भी लूंगा। आते ही मैं देखता हूँ कि इन्होंने अपनी सारी कबूतरों को खोला है। पहले तो ये मुझे कुछ बाजी वाली कबूतर दिखाते हैं जो कि काफी टाइम तक उड़ने वाली है, और ये सारी कबूतर अलग अलग नस्ल की थी, और इनके पास तो कुछ फैंसी कबूतर भी थी, जिनमें मैं देखता हूँ कि एक कबूतर को लकवा हो गया था, और ये कलसीरा कबूतर इन्होंने बहुत ही महंगा खरीदा था। फिर मुझे इसमें की एक कबूतर पसंद आ जाती है जिसका टोट देखकर तो मैं इसका दीवाना हो जाता हूँ, और ये कबूतर ह्यूमन रेसर कबूतर है जो कि काफी कम मिलती है, और ये कबूतर मैंने भी